पौधान में नीचे जो है प्लेट ज़मीन में सट रहा था, किस कारण से, आज उसको कारण बताऊंगा मैं। थोड़ी सी रड जो है, पौधान रड, वो जाम होने के कारण से फंस रहा था। थोड़ी सी इसको ढीला कर देना है, करके नीचे सभी तरीके से पहले फिट कर लेना है। चारों नट वे बिल्कुल फंस रहा है, आवाज़ हो रही है नीचे, अच्छे ढंग से नहीं हुआ है। तो रॉड को चेंज कर देना है अच्छे ढंग से। हमारे चैनल को बने रहें, लाइक सब्सक्राइब करें, शेयर करें, हमारे वीडियो में आगे की ओर बने रहें। हमारे रड को हल्का सा ढीला करके थोड़े से नीचे की ओर ले लेना है, और गोली को अच्छे ढंग से फिटिंग, जो गोली को हल्की सी ढीला रखना है, ज़्यादा जाम नहीं, अच्छे ढंग से कस देना है अच्छे ढंग से। हमारे अच्छे ढंग से हमारे अच्छे ढंग से टाइट कर लेना है। थोड़ी सी रड को नीचे ढीला कर लेना है।
अच्छे ढंग से साफ़ हो चुका है, बढ़िया से अच्छे बैरिंग फिट हो चुका है अच्छे ढंग से। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, कमेंट